हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सब बताऊंगा कि कभी कभी ऐसा होता है कि फेसबुक ओपन नहीं होता और कई लोग सोचते हैं कि क्या प्रॉब्लम आ गया। कई लोग तो दुकान पे लेके पहुंच जाते हैं और इस समय मोबाइल में सभी के पास फेसबुक है, सभी लोग चलाते हैं, 2-4 घंटा कोई कोई बिताते हैं क्योंकि मनोरंजन का साधन बन चुका है। व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब जो भी है, कुछ न कुछ लोग इसी में देखते रहते हैं। तो बहुत से ऐसे प्रॉब्लम आते हैं कि जब आदमी ओपन करता है तो ओपन ही नहीं होता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि क्या करेंगे तो ये हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एयरप्लेन मोड कर देना है। ठीक है, एक बार उसको ऑफ़ करके ऑन करना है, फिर ऑफ करके फिर ऑन करना है। उसके बाद अगर ये करने के बाद भी आपका चेक कर रहे हैं, फेसबुक पे क्लिक कर रहे हैं और उसके बाद भी अगर वो टैप करने पे ओपन नहीं हो रहा है, तब आपको सबसे पहले अपना नेटवर्क चेक करना चाहिए कि आपके मोबाइल में नेटवर्क बराबर है या फिर नहीं। और उसके बाद भी दोस्तों अगर वो नहीं हो रहा है तो चलो अब आगे का प्रोसेस मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पे चलता हूँ और दिखाता हूँ और बताता भी हूँ कि आप क्या करेंगे कि हो सकता है आपका चालू हो जाए। तो वो सेटिंग में जाना पड़ेगा। तो चलो शुरू करते हैं और इस वीडियो में चलो बताते हैं कि फेसबुक आपका ओपन नहीं हो रहा है तो क्या करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ आपको सेटिंग दिखेगा। हर फ़ोन में सेटिंग रहता है और आपका कोई भी फ़ोन होगा सेटिंग ज़रूर होगा। तो यहाँ पे सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करता हूँ। सेटिंग पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे चले आना है या फिर ऊपर भी हो सकता है आपका। यहाँ आपको खोजना है ऐप, ये देखो ऐप है ना, इस पर क्लिक कर देना है धीरे से। और दोस्तों यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख लो दूसरे नंबर पे आएगा माइनेज ऐप। ठीक, तो हम माइनेज ऐप पे क्लिक करते हैं। क्लिक करते हैं दोस्तों, अब यहाँ पे जितने सारे आपके मोबाइल में ऐप रहेगा वो सारे ऐप यहाँ पे शो करेंगे। ठीक है, ये देखो ब्लूटूथ, कैलेंडर, कैमरा, क्लॉक। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, खोजना है फेसबुक। फेसबुक को आपको खोजना है कहीं भी जाके। तो मैं खोज रहा हूँ फेसबुक कहाँ गया। तो शायद मेरे में फेसबुक नहीं है, लेकिन शायद तो है। मैं चलाता हूँ फेसबुक तो खोज लेता हूँ मैं। हाँ, यहाँ है दोस्तों, 2 फेसबुक है हमारे में, दोनों में चलाता हूँ। तो मैं ऊपर वाला जो है कि क्लिक करता हूँ। यहाँ देखो दोस्तों, ये जो है ना ऑटो स्टार्ट, अगर ये आपका ऑफ होगा तो इससे ऑन कर देना। देखो मेरा ऑन है, ठीक है, इसलिए मेरा मिल गया, चालू है। यहाँ देखो स्टोरेज, यहाँ लगभग 2.5 GB 250, ठीक है, 0.50, 2 GB 0.50 जो है कि ये लेके बैठा है स्टोरेज। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करके यहाँ पे ये देखो नीचे क्लियर डेटा, यहाँ पे आपको ये सब साफ कर देना है। क्योंकि जब ज़्यादा लोड कभी कभी फेसबुक पड़ता है तो भी ओपन नहीं होता। ठीक है, इसमें देख लो मात्र 20 MB 30 MB का फेसबुक है और कितना है, लगभग 2.5 GB लेके रखा है। अब इतना लोड दोगे तो कहाँ से वो चलेगा। तो दोस्तों यही आपको करना है। सबसे ऊपर देखो टोटल 2.5 GB, यहाँ ऑल क्लियर पे रखेंगे, क्लियर डेटा पे, क्लियर हो जाएगा। और फिर उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आप देखेंगे तो आपका फेसबुक चालू हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ क्लिक करके इस पर मैं क्लिक करता हूँ और ये देखो दोस्तों मेरा फेसबुक चालू हो गया है। हालांकि मेरा बंद नहीं था, लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ कि ये सेटिंग मैंने क्या क्या किया है और आप भी ऐसे करेंगे तो आपका भी चालू रहेगा हमेशा, कोई दिक्कत नहीं रहेगी।